અસલામ વાલેકુમ, કેમ છો? સસ્ત્યાકાલ, કેડો હાલે કરસકાય? નમસ્તે એન્ડ વેલકમ ટુ વિવો V17 પ્રો પ્રેઝન્ટ્સ બિગ બોસ સીઝન 13 કા રિવ્યુ વિથ મી આમિર અંસારી. બટ ફ્રેન્ડ્સ, મેં આપસે એક હી સવાલ પૂછના ચાહતા હું આજ કે દિન. એન્ડ ગાઈઝ, મુજકો બસ એક હી લાઈન મેં જવાબ ચાહિયે, ઉસકા હા યા ના. અગર કોઈ વ્યક્તિ, અગર કોઈ પુરુષ યા ફિર મહિલા હૈ જિસે દારૂ કી આદત હૈ, સિગરેટ કી આદત હૈ, જો મેન્ટલી ડિપ્રેસ્ડ હૈ, જો દુનિયા સે હાર ચુકા હૈ, યુ નો, જિનકો એન્ઝાઇટી હૈ, એન્ડ ઇસ સારે ચીઝો સે વો મુક્તિ પાને કે લિયે કોઈ યુ નો રિહેબ સેન્ટર જોઈન કરતા હૈ, ચાહે કોઈ ભી રીઝન સે હો, દારૂ છુડાને કે લિયે હો, સિગરેટ છુડાને કે લિયે હો, ડિપ્રેશન મેં જો ઇન્સાન ઝુલસ જાતે હૈ, યુ નો, જો સુસાઇડલ ટેન્ડન્સી ડેવલપ કર લેતે હૈ, પીપલ હેવ બિકમ સો ઓપન માઇન્ડેડ. આજ કે જમાને મેં સુપરસ્ટાર એક્ટ્રેસિસ લાઈક દીપિકા પડુકોન હેવ, યુ નો, કન્ફેસ્ડ ઓન નેશનલ ટેલિવિઝન કે હા, વો ભી ડિપ્રેશન કા શિકાર હુએ થે. અગર આપ ડિપ્રેશન સે ઝુલસતે હો તો પ્લીઝ ડિપ્રેશન કા ઇલાજ કરીએ, ના હી કે સમાજ કે ડર સે ઉસસે દૂર જાઈએ. અગર આપ બેવડે હો, દારૂબાઝ હો, દારૂ પીતે હો, સિગરેટ પીતે હો, અગર આપ અપની આદત છોડાને કે લિયે કોઈ મેડિકલ હેલ્પ લેતે હો, ઇસકા મતલબ યે નહીં કે સમાજ કે જો લોગ હૈ વો આપકો નીચે નિગાહ સે દેખે. બટ ફ્રેન્ડ્સ, યે એક અનપઢ જાહિલ દસમી ફેલ પારસ છાવડા નહીં સમજ સકતા કે સિદ્ધાર્થ શુક્લા જો કે રિહેબ ગયા ભી થા કે નહીં વો કિસી કો પતા નહીં હૈ, અગર વો ગયા ભી હૈ તો એવરી હ્યુમન બીઈંગ ડિઝર્વ્સ અ રાઇટ ટુ બી કરેક્ટેડ. રિહેબ જાના સમાજ મેં કલંકિત હોને કે ઇક્વલ નહીં હોતા મેરા ભાઈ છાવડા. You understand that? એક ડ્રાઈવર કી બાત સુનકર હા તુને યે અઝમ્પશન કર લિયા કે સિદ્ધાર્થ શુક્લા એક સાલ તક રિહેબિલિટેશન સેન્ટર મેં થા, ઉસકા પેટ ઇતના બડા નિકલા હુઆ થા, ઓર યે જો બોડી ઉસને બનાઈ હૈ વો સ્ટેરોઇડ્સ લેકે બનાઈ હૈ. દેખ ભાઈ, બોડી તો તેરી ભી સહી નહીં હૈ, તુને ભી સબ યુ નો ઇન્જેક્શન મારે હુએ હૈ, તેરી ભી કોઈ નેચરલ બોડી હૈ નહીં, તુમ ભી કોઈ દૂધ કે ધુલે હુએ હો નહીં, તો સામને વાલા કો કલંકિત કરને સે પહેલે ભાઈ અપને ગિરેબાન મેં પહેલે ઝાંક કર દેખ લેના. એન્ડ યુ હેવ યુ નો લિટરલી સ્પીકિંગ ઇન્સલ્ટેડ ઇવન ઇફ દેટ પર્સન હેઝ ગોન ટુ અ રિહેબ સેન્ટર. રિહેબ સેન્ટર મેં જાના કોઈ શરમ કી બાત નહીં હોતા મેરા ભાઈ. હજારો લોગ ડેલી સ્યુસાઇડ કર રહે હૈ આજકલ, યંગ સ્ટુડન્ટ્સ દે આર ડિપ્રેસ્ડ, ઔરતે જો લોનલી રહેતી હૈ પૈસા કમાને કે લિયે ઘર સે દૂર જાતી હૈ, દે આર ડિપ્રેસ્ડ, ઉ લોગ રિહેબ જાતે હૈ, ઇસમે કોઈ શરમ કી બાત નહીં. ચૂતિયે, સમજ મેં આ રહા હૈ તુમકો? પારસ છાવડા, એસે એસે લોગો કો બિગ બોસ ને ઘર પર લેકર આયા હૈ. હા, અંકલ રશ્મિ દેસાઈ યે ઇલ્ઝામ લગા રહી થી સિદ્ધાર્થ શુક્લા કે ઉપર કે સિદ્ધાર્થ શુક્લા ઇઝ અનપ્રોફેશનલ, સિદ્ધાર્થ શુક્લા ને મુજે ગાલિયાં દી, હમારે બીચ મેં ઝઘડે હુએ, હમારે યે પંગે હુએ. વેલ ફ્રેન્ડ્સ, અગર કલર્સ કો ઇતના હી પ્રોબ્લેમ થા સિદ્ધાર્થ શુક્લા કે સાથ, અગર સિદ્ધાર્થ શુક્લા ઇતના હી અનપ્રોફેશનલ થા જો કે કલ રશ્મિ દેસાઈ ને ઉસકો બારે મેં કહા, દેન ગાઈઝ બિગ બોસ યે જો સીઝન હૈ ઉસમે સિદ્ધાર્થ શુક્લા કો કામ નહીં દેતા. સમજ મેં આયા? શિલ્પા દેસાઈ જો ભી નામ હૈ, શિલ્પા, આઈ ડોન્ટ રીમેમ્બર, શિલ્પા જો થી લાસ્ટ ટાઈમ, ઉસકા ભી બહોત બડા પંગા હુઆ થા ચેનલ કે સાથ, ઉસકો ચેનલ ને કામ નહીં દિયા. યહાં પર અગર શુક્લા ને પંગે કિયે હોતે થે વો શો મેં તો ઉસકો કલર્સ ઇતના બડા શો નહીં દેતા. નંબર વન. નંબર ટુ, કભી ભી આપ કિસી પુરુષ કે સામને કોઈ ભી લાંછન ઉછાર રહે હો, યાની કે ઉસકે બારે મેં ગલત કહે રહે હો કે વો કિસી ઔરત કી ઇજ્જત કી યુ નો પરવાહ ના કરતે હુએ યે સબ ચીઝે કર રહા હૈ, ઉસ પે બહોત બુરા અસર પડતા હૈ. કલ રાત કો મેને કહા થા યે વુમન કાર્ડ મત ફેંકના, સિદ્ધાર્થ શુક્લા ને આજ પહેલી બાર જીતની ભી દર્શક હૈ ઉન સભી લોગો કો આજ કન્ફેશન રૂમ કે દર્શન કરા દે, તો સુકૂન મિલ ગયા કન્ફેશન રૂમ દેખ કર. વો જાકે બિગ બોસ કે સામને ફૂટ ફૂટ કર કહેને લગા, રોયા તો નહીં, બંદા મજબૂત હૈ, કે વો બંદી મેરા નામ ખરાબ કર રહી હૈ. એન્ડ બિગ બોસ એઝ યુઝ્યુઅલ, સિદ્ધાર્થ શુક્લા બહાર લોગ દેખ રહે હૈ, આપ જનતા પે યે ડિસાઇડ કર લીજીએ, લેકિન અંદર જો ઇન્સાન હ્યુમિલેશન સે ગુઝર રહા હૈ ઉસકા ક્યા. હા ગાઈઝ, વેલ ફ્રેન્ડ્સ, યહાં પર શરૂઆત હોતી હૈ દિન કી. વો કહેતે ના ખેતો મેં યુ નો સ્કેર ક્રો રહેતા હૈ, બાર એસે ગુંગરાલે હૈ, મુંહ એસા, યે ક્યા મુંહ હૈ ભાઈ, મને યે કૈસા મુંહ હૈ? ક્યા યે? અરે સીધા મુંહ રખો, ભગવાન ને શકલ દી હૈ. રશ્મિ દેસાઈ, ઓડિયન્સ કો ગુસ્સા આતા હૈ તુમ્હારા મુંહ દેખ કર, સિરિયસલી બોલ રહા હું મેં. હાઉ કેન યુ સમવન સપોર્ટ અ વુમન લાઈક ધીસ ટોકિંગ નોનસેન્સ ઓન ટેલિવિઝન? હા,
एंड ये जो पारस है, ये जो बकवास कर रहा है कि रिहैबिलिटेशन से आया है, पेट निकाल के आया है, स्टेरॉइड लेता था। हाँ, मेरे ड्राइवर ने बोला यू कैन बी सूड फॉर कैरेक्टर असैसिनेशन। दिमाग में अक्कल है तुझे? बिग बॉस के रूल्स के खिलाफ है सब, बाहर पर्सनल बातें, अंदर करना घर में लाकर। आई थिंक सैटरडे पारस यू विल गेट इट मैन। मजा आने वाली तुझे बचते हुए देखकर सलमान भाई के हाथों, लिटरली बोल रहा हूँ। एंड गाइस, यहाँ पर रश्मि ऐसा क्या बोलती है पता है? शुरुआत में कंप्लीटली गंदा नहीं है, ही इज नॉट एन अगली मैन, लेकिन इंसान तो है ना, तो तमीज में रहना चाहिए। और राइटर राइटर को बोलेंगे ना, ये है ना GOO है, तो राइटर बोलेगा हाँ ये भी गू है। उसको जो सिखाएंगे वो ही बोलेगा वो। जो अगर राइटर को बोल देंगे ना लड़की को, ये लड़की नहीं लड़का है, हाँ ये लड़का है, अगर औरत बोलेगी तू मेरे हाथ से जहर पी लेगा, हाँ पी लूंगा, यही उसकी हरकतें हैं। उसको है ना वहां पे वतन में, गांव साइड में बोलते हैं मौगा, मौगाड़ा, इसको मौगा बोलते हैं ऐसे आदमियों को। सीरियसली, राइटर को मौगा बोलते हैं। ऐसी हरकतें कर रहे हैं लोग घर में। अरे रे रे रे, मतलब एक औरत के इसमें इतना गिर जाना कि एल को एस, एम को एल बोलने लग गए लोग। हाँ, राइटर बोलता है सिद्धार्थ शुक्ला और खतरनाक बनेगा। हाँ, जैसे कि सिद्धार्थ शुक्ला भी तिहाड़ जेल से जेल की सजा काट कर आया है। सिद्धार्थ शुक्ला बोलता है कि मैंने उसे कल टच नहीं किया था, हाँ लेकिन वो मुझे कह रही है कि उसने मुझे टच किया। पारस बोलता है मैं बाहर जाकर उसे चीर फाड़ दूंगा। शुक्ला का ड्राइवर मेरा ड्राइवर था, कहा कि वो 1 साल रिहाब में रहकर आया है और स्टीरोइड खा के उसने बॉडी बनाई है। पूरा ड्रामा शुरू हो जाता है। ओके गाइस, लेकिन गाइस यहाँ पर सबसे पहली बात तो, छाबड़ा तेरे पास 10,000 के फीला के ओरिजिनल शूज खरीदने की वो नहीं है। तू फीला रैप्टर का फर्स्ट कॉपी पहन के घूम रहा है 2,500 रुपए का। वो पीला कलर जूता तू खरीद के लाया ना लोखंड वाला के बुटीक से। हमारे पास भी बहुत इन्फो आती है तुम्हारी कैरेक्टर असैसिनेशन करने के, लेकिन गिविंग टाइम टू पारस छापड़ा, छापड़ा इज लाइक सिटिंग इन द टॉयलेट फॉर द फुल डे। मुझे वेस्ट भी नहीं करने मेरा टाइम उस बंदे के पीछे, वो क्या है कुछ में फर्क नहीं पड़ता, खूब ज्ञान पेल रहा है वो। अब गाइस, सिद्धार्थ यहाँ पे प्रॉब्लम सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है, उसकी देवली ना कैसे प्रॉब्लम हो गई थी उसको वो सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है। एंड गाइस बहुत बड़ा झगड़ा होता है, देवली ना कैसे नाटक कर रही है पता है? सिद्धार्थ शुक्ला बात कर रहा है, हाँ थोड़ा चढ़ के बात कर रहा था वो। सिद्धार्थ शुक्ला बोलता है अरे मैं क्या बोल रहा हूँ, मेरी बात सुनो। ध्यान, वो कैसे कर रही पता है? अरे आपा, अम्मा, तुमको तो ऑस्कर मिलना चाहिए था, यहाँ क्या कर रही हो? अरे जाओ उधर फ्रेंच सिनेमा करो, यू शुड, यू डिजर्व अ फ्रेंच मूवी। देवोलीना भट्टाचार्जी डबिंग हो जाएगी तुम्हारी, आप जाइए वहां पर। यहाँ बिग बॉस में आप जैसे महान बाल कलाकार की आवश्यकता ही नहीं है, आप इतनी अच्छी एक्टिंग करते हो। अब गाइस यहाँ पर ड्रामा खत्म होता है, गाना शुरू होता है, व्हाट इज मोबाइल नंबर। ओके, हाउसमेट सब लोग को बाहर गार्डन एरिया में जाके वो लोग जेल देखते हैं। जेल देख के उन लोगों को बहुत वो हो जाता है कि भाई जेल आ गई है। अब गाइस यहाँ पर गिल जाके क्या करती है, वो गिल रहती है, वो बंदर रहता है ना बाल में से जुई निकालता है, गिल जाके वहां चिपक गई रश्मि देसाई को। बोलती है हे तू और ये कहीं GFBF तो नहीं है? रश्मि ऐसा बोलती है अगर GFBF होते तो इस शो में हम क्यों आते थे। हाँ, अब यहाँ पे फैशन डिजास्टर ऑफ 2019, छाबड़ा स्लीवलेस पहना है और यहाँ पे सॉक्स पहन लिया है। हाँ वो सॉक्स नहीं है, वो एक्स्ट्रा स्लीव है, वो उसने बुटीक से खरीदे है। इसको बोला है बुटीक वाले चाचा ने, भैया ये पहन लो बढ़िया लगोगे छबड़े, और छबड़े ने बुटीक के सॉक्स हाथ में डाल लिए। अब गाइस यहाँ पर अबू, अभी जो जेल है वहां पे हर एक आदमी को दो दो आदमियों का नाम लेना है, रीजन बताना है कि जेल क्यों जाएंगे। सब अपने उल्टे पैर के रीजन दे रहे हैं। अबू बोलता है पारस जाना चाहिए, असीम बोलता है बग्गा को जाना चाहिए, पारस कहता है कि शुक्ला को जाना चाहिए। अब रीजन सुनो पारस का, ठीक है? पारस बोलता है शुक्ला को जाना चाहिए, शुक्ला मैनिपुलेट हो जाता है, एडजस्ट नहीं होता है, इसलिए उसको जेल में जाना चाहिए। आरती भी मैनिपुलेट करती है, उसको जेल में जाना चाहिए। अब गाइज यहाँ पर जो खेल आगे बिगड़ता है खतरनाक होता है। शुक्ला बोलता है पारस यू आर नॉट मैन इनफ, उससे मैं अग्री करता हूँ, और जो अग्री करता है वो कमेंट में लिखो पारस इज नॉट मैन इनफ। ओके, रश्मि सिर्फ बहाने ढूंढती है, मौका ढूंढती है, एंड रश्मि ऐसे फुल ड्रामा करना शुरू कर देती है। रश्मि ऐसा बोलती है ये रीजन मुझको एक्सेप्टेबल नहीं है, ये रीजन मुझको एक्सेप्टेबल नहीं है, टाइम पास टाइम पास, कुछ भी पकड़ के पिलाए पिलाए पिलाना शुरू हो जाए। ओके, उसके बाद यहाँ पर ऐसा लगता है कि अबू है ना वो टेलर की दुकान में दर्जी बैठता है, सब चिंदी लेके, वो
वो सब चिंदी लेके बोला है मेरा मस्त पैंट सीधे मस्त करके पूरा चिंदी वाला पैंट पहन के बैठा है वहां पर। लेकिन गाइस यहाँ पर देसाई अब क्या बोलती है पता है? देखो हाँ, अकॉर्डिंग टू द रूल संडे को स्पेशल कार्य मिला था, शुक्ला रश्मि देसाई के लिए काम करेगा उसके अंडर लेके, लेकिन उसको नौकर बना के रखूंगी मैं, ये बात सही नहीं है मैडम। कोई किसी का दुनिया में नौकर नहीं है, हम सब इक्वल है। ये बोलना कि मैं सिद्धार्थ शुक्ला को अपना नौकर अपने नीचे काम करके बता सकती थी, इस इज नॉट कूल। वो भी गुंगा बहरा तो है नहीं, वो बोलती है मेरा बड़प्पन देखो, मैंने उसे नौकर नहीं बनाया। हाँ यहाँ पे शुक्ला से पारा शुरू हो जाता है, इतना टाइम पास होता है, मैं तो होता था छावड़े को दो लाफा मार के घर से निकल जाता था। इसकी बात सुनूंगा पारस छावड़ा की, इतने खराब दिन आए हैं लिटरली स्पीकिंग। हाँ ये लफड़ा चल रहा है वहां पे, असीम बीच में आता है, आरती बीच में आती, झगड़ा बढ़ते जाता है। एंड पारस जाके सबको क्या बोलता है पता है? इतना शुक्ला है ना, शुक्ला को काम करने में इंटरेस्ट नहीं है, और गिल की फुल माइंड वॉश करता है पारस। बोलता है इनके साथ बैठती है, हाँ ऐसे लोगों के साथ बैठती है इसको काम नहीं करना है, असीम के साथ बैठती है, आरती के साथ बैठती है, देखा वो तूने जेल के नॉमिनेट कर दिए, एक बार भी नहीं सोचे। गिल बोलती है वो मेरा स्टैंड लेते हैं। हाँ तेरा स्टैंड लेते हैं, अभी तक जाल दिया अंदर, तू अपनी टूई बचा। देखो मुझे नहीं पता बिग बॉस के एडिटिंग रूम में कौन बैठता है, उसे पंजाबी आती है नहीं आती। टूई मीन्स एस। हाँ नेशनल टेलीविजन पे पारस छाबड़ा बोलता है अपनी टूई बचा ले, ये कहाँ की सभ्यता है? कहाँ गया तुम्हारा वो रिस्पेक्टफुल नेचर पारस छाबड़ा? टूई वो भी एक लड़की के सामने कह रहे हो तू अपनी, मैं बोलूंगा भी मेरा मुंह क्यों खराब करूं, मेरी फैमिली ऑडियंस है, फालतू में क्यों मैं अपनी मुंह खराब करूं, तू अपनी बचा के रख। ऐसा बोले तो कैसा लगेगा सुनने के लिए? हाँ अरे जरा अक्कल नहीं रहे तेरे को कि किस लड़की के सामने कैसा बैठ के बात करने का है? सीरियसली बोल रहा हूँ। उसके बाद गाइस वो उसके बाद बोलने के बाद ये बोल रहे हैं कि तू कान के कच्चे हैं। शुक्ला बोलते तू महारानी नहीं हो, तू मुझे ऑर्डर मत दो यहाँ पे। एंड इसके बीच में अबू क्या कर रहा है पता है? जिंदगी झंड वाह, अबू को कौनो घमंड नहीं हुआ। शहनाज इतनी डम्ब है, उसको बिग बॉस पूछ रहा है दो नाम ले जेल में डालने के लिए। असीम, असीम नहीं मेरा राइटर, ए अलग ही प्लेनेट से आई है बंदी, इसका कुछ होने वाला नहीं है। अब ये बीच में क्या हो पता तुम लोग को? वो बचकाने फाइट रहते ना, ए टीचर मेरा पेंसिल लिया, ए तूने मेरा पेंसिल लिया, धक्का। यहाँ पे असीम और राइटर एक दूसरे को धक्का मुक्की कर रहे हो, काफी अच्छा लगा। अब शुक्ला आता है कन्फ्यूशन रूम में, कहता है देसाई इज टार्निशिंग माय इमेज, वो गर्ल कार्ड प्ले कर रही है, कल उन्होंने मेरे बारे में अननेसेसरी थिंग्स कही जो मेरी इमेज को रुइन कर रहे हैं। कोई भी आदमी डरेगा भाई, कोई भी आदमी डरेगा, औरत जाके ऐसे फालतू इल्जाम लगा रहे, कोई भी डरेगा। बिग बॉस कहते हैं यहाँ पे डरो मत, सब बेसलेस आर्ग्यूमेंट्स है, कोई किसी की इमेज टार्निश नहीं कर सकता है, आपने कुछ नहीं किया है तो आप टेंशन मत लीजिए। एंड गाइस यहाँ पर सिद्धार्थ शुक्ला ने जो बात कही, लिटरली बोल रहा हूँ, इस स्टेटमेंट के बाद अगर कोई लड़की सिद्धार्थ शुक्ला का साइड नहीं ले और रश्मि देसाई का साइड ले तो वो लड़की के होने के नाम पे धब्बा है। क्यों? मैं आपको एग्जैक्ट सेंटेंसेस बताऊंगा। शुक्ला कहता है वुमेन आर नॉट द वीकर सेक्स। आज के मेल इगोइज्म के टाइम पर जहां पर वो कहते हैं ना कि मर्द अपनी इज्जत बचाने के लिए अपने आप को आगे रखता है, आगे हमेशा लेकर आता है, उसके टाइम पे वो क्या नाम निकाला तुमने कबीर सिंह के नाम पे, टॉक्सिक क्या कुछ तो निकाला था भाई सारा वो, हाँ आज के उसके जमाने में टॉक्सिक मैस्कुलिनिटी, हाँ आज के उसके जमाने में सिद्धार्थ शुक्ला आके सामने कह रहा है कि वुमेन आर नॉट अ वीकर सेक्स, हाँ दे हैव फुल राइट टू स्पीक। कितनी बड़ी बात है, दिस शोज कि वो बंदा रिहैब तो गया था कि नहीं गया था, जो भी है उसका दिमाग तो सही है, पागल आदमी ऐसी बात नहीं कर सकता है बैठ के। एक बार बोलते आराम से रहो, लीव इट, जाने दो और जनता डिसाइड करेगी, वो बेचारा चले जाता है वहां से। अब यहाँ सिद्धार्थ शुक्ला जेल में चले जाता है और गिल भी जेल में चले जाते, सब मस्ती कर रहे, बाथरूम देख रहे, हंस रहे, कहाँ सोएंगे। यहाँ पर वो दो लोमड़ी पारस और रश्मि जैसा है, जेल चला गया पारस छावड़ा। अच्छा है उद्घाटन सही लोगों से हुआ है, ये लोग वो करना शुरू कर देते हैं बैक बाइटिंग। राइटर बोलता है ये दोनों विलन लग रहे हैं ना, ये दोनों विलन लग रहे हैं ना। हाँ राइटर वो दोनों विलन ही लग रहे, तुम्हारे हिसाब से तुम पप्पू लग रहे हो, विलन लग रहे हैं। अब गाइस यहाँ पर सिद्धार्थ शुक्ला का लॉजिक देखो, क्या वो बंदे ने लॉजिक लगाया, बोलता बिग बॉस लाइट बंद कर दो, जेल है ना, फैन तो दिया नहीं,
जेल में लाइट भी नहीं होती है, लाइट बंद कर दो, गर्मी हो रही है, और सिद्धार्थ शुक्ला को भी अक्कल नहीं है, शर्ट पहन के बैठा अंदर, उसको बोल रहा है मैं शर्ट उतार दे, वो शर्ट नहीं उतार रहा है, गर्मी लग रही है, गर्मी लग रही है। अब गए यहाँ पर सिद्धार्थ शुक्ला बाथरूम में जाता और दे मुक्के मार रहा, राधा देन फाइटिंग विद फूल्स लाइक दीज, राधा देन अपना गुस्सा कहीं निकालना चाहता, उसने दीवार पे गुस्सा निकाल दिया। अब यहाँ पे भी लोगों को तकलीफ हो रही है, सिद्धार्थ शुक्ला तो साइको है, पगला है, अपने आप को संडास में मार रहा है, पकड़ पकड़ के गुच्छे मार रहा, भाई तुमको तो नहीं मार रहा है, बाथरूम में जो करना है करने दो, वो उसकी दिमागी मानसिकता है, उसको अच्छा लगता है पैखाने में जाके मुक्के मारना, उसके हाथ फूटेंगे, तुम्हारा कुछ फूट रहा है, तुमको तो मारना अलाउड नहीं है घर में। यहाँ पे सना कहती है, ओए मुझे डर लग रहा है, तू मैंने मुक्के मार दे, यही काम बजाते हैं, मुक्के ना मार दे। हाँ वेल फ्रेंड्स, यहाँ पर शुक्ला कहता है कि तू पारस के बैठ के क्या कर रही थी। हाँ अब पारस डिसाइड करेगा कि क्या अच्छा लग रहा है क्या अच्छा नहीं लग रहा है। ओए वो बोल रहा है कि तुम लोगों के साथ बैठ के मुझे अच्छा नहीं लगनी है। सिद्धार्थ शुक्ला बोल रहा है तेरा 1% भी दिमाग काम नहीं करता, एकदम दिमाग ही नहीं है तेरे में, जो कि एकदम रियलिटी है। शहनाज गिल्स IQ इज 0, आई कैन गिव इवन -4 एंड -5 टू शहनाज गिल, नो ऑफेंसेस। लेकिन गाइस अब यहाँ पर कल एक टास्क होने वाला है जो काफी खतरनाक होगा, दो बंदों को एक दूसरे के हाथ पकड़ के रखने हैं, हाथ नहीं छोड़ना है, टॉर्चर होगा, क्या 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 नहीं लगाया जाएगा। लेकिन असीम जब कहता है अब्बू को आत्मा छोड़ना अगर बेहोश भी हो गए हो, अब्बू फुल जोश में खड़ा है, बंदा मस्त टास्क करता है, उसको संचालक मत बनाया करो। अगर अब्बू इस शो से आउट हो जाता है कल तो इसमें बिग बॉस जिम्मेदार है, पहले टास्क में उसको जोकर बना के डीन बना के खड़ा कर दिया, बेवकूफ जैसा खड़ा सर खुजा रहा है, दूसरे टास्क में फिर उसको पेट पे इतना बड़ा टोंद लेके बेल्ट लगा के संचालक बना दिया, बंदा परफॉर्म ही नहीं कर पा रहा है यार। हाउ कैन यू रिमूव समवन हु हैज नॉट परफॉर्म, हु नॉट गिवन अ चांस टू परफॉर्म, अब बेचारा चले जाएगा वो, ऐसा लग रहा है मेरे को। सैटरडे 10 बजे तक वोटिंग लाइन्स है, प्लीज अपने फेवरेट कंटेस्टेंट्स को वोट करना। वेल फ्रेंड्स यही कहना चाहूंगा कि बिग बॉस एक एंजॉयमेंट शो है, एंटरटेनमेंट शो है, रात को 10:30 बजे आता है, आप लोग फ्री रहिए, आराम से देखिए, पूरा दिन बिग बॉस डिस्कस करना, ये करना वो करना कोई मतलब का नहीं है। ये कंटेस्टेंट 90 दिन के बाद कहीं दिखेंगे भी नहीं तुम लोगों को, समझ में आ रहा तुम लोग को, तो इट्स वेस्ट इवन स्पेंडिंग योर 10 मिनट्स यू नो आफ्टर द शो इज गॉट ओवर। ओके शो देखो, खत्म करो, तुमको जो रिव्यू देखने पसंद है रिव्यूज देखो, इंजॉय करो, कमेंट्स करके झगड़ा करना है आपस में फालतूगिरी नॉट गुड। अगर आपने रात को बिग बॉस मिस किया है तो सुबह वूट ऐप है, वूट नाम का ऐप है, वहां पे जाके आप बिग बॉस के अनकट फुटेजेस और जितने भी सीन्स है जो आप मिस कर दिए है टीवी पर वो वहां पर फुल HD और अच्छे प्रिंट में देख सकते हो, तो वहां वूट एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। और हाँ अगर आपने Vivo V17 Pro मोबाइल फोन्स नहीं खरीदे हैं तो प्लीज जाके देख लीजिए, आपके नजदीकी स्टोर्स में इट्स ऑल्सो अवेलेबल ऑनलाइन। ओके गाइस सब तक क्या करना है, डू व्हाट एवर यू डू मैन, डोंट ट्रबल योर माता योर पिता एंड योर भारत माता, एज ऑलवेज से स्टे कूल मैन।